علیکم ناظرین، ہیومن رائٹس پی کے میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ اشتیاق چودھری. ناظرین، آج ہماری جو معزز مہمان شخصیت ہمارے ساتھ ہیں ان کی ذات کے بہت سے حوالے. آپ تعلیم دان ہیں، آپ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی صدر بھی منتخب ہوئی اور اس طرح وکیل رہنما بھی رہی. پھر لاہور ہائی کورٹ کی آپ بطور جسٹس بھی فرائے سر انجام دیے. آپ استاد بھی ہیں مختلف یونیورسٹیز میں. آپ تعلیم جیسا فریضہ اور علم جیسا فریضہ آپ سر انجام دے رہی ہیں، پر آپ کی ذات کے ساتھ جڑے ہوئے اگر میں ان حوالوں کا ذکر کروں کہ آپ کی مدر بیگم سیدہ اپنے دور کی بہت بڑی خاتون، آپ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی بہو ہیں، آپ کے شوہر ڈاکٹر جوید اقبال صاحب مرحوم اللہ مغفرت فرمائے آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رہے. ولید اقبال ہم دیکھتے ہیں سیاست میں، سینٹ میں، اور منیب اقبال وکالت کے میدان میں. تو یہ سب حوالوں کو اگر جمع کریں تو ناصرہ جوید اقبال کا نام سامنے آتا ہے. بہت شکریہ میڈم، آپ نے وقت دیا ہمیں واضح کر دیا. یہ فرمائیے کہ آپ نے بطور جج بھی کام کیا، بطور وکیل بھی آپ نے پریکٹس کی، پھر آپ بطور استاد بھی کام کر رہی ہیں اور کیا ہے، تو کہاں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ زیادہ بہتر محسوس کیا آپ نے؟ آپس میں چلتے ہیں ایک دوسرے سے، لیکن میں نے وکالت بہت پچھلے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہلے جا رہے تھے، تو میں نے جب وکالت کا امتحان پاس کیا وہ میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ میں ہائی کورٹ میں کسی عدالت میں پریکٹس کروں، کیونکہ یہ ہے ہر ایک کی اردو کمائی ہوتی ہے، کیونکہ ایک طرف ریزورٹ جا جائے یا پھر چیف جسٹس اور بیوی جو ہے وہ ڈاؤٹ میں پھر ہو رہی ہے، تو ظاہر ہے یہ جو لوگ ہیں ضرور منتخب کریں گے اور ایسا ہوتا بھی ہے، اب بھی ہو رہا ہے. میں سمجھتی ہوں یہ بات ہماری عدلیہ کے لیے جو ہے یہ کچھ اچھی نہیں ہے. اگر کوئی جج بنے تو یہ بات چاہیے والے جو ان کا کوئی قریبی کوئی رشتے دار اہلیہ اگر جج مدر ہے تو اس کا شوہر اگر بنا جاتا ہے تو اس کے لیے یہ کورٹ میں نہیں اپیئر کر سکتے، کیونکہ اس سے بہت بہت خرابیاں اور بدنامی ہوئی ہے اور ہوتی آئی ہے اور اب سے ہو رہی ہے اسی وجہ سے. تو میں سمجھتی ہوں اس کے لیے ہمارے جج صاحبان کے خاص طور پہ چیف جسٹس صاحب اور پاکستان کے خصوصی طور سے اس بات کی طرف توجہ دینی چاہیے، کیونکہ یہ بات سپریم کورٹ تک چلتی ہے. میں نے تو پریکٹس تک شروع کی تھی اپنے شوہر جو تھے وہ سپریم کورٹ سے ریٹائر تھے، تو سب میری عمر تقریباً میرا خیال ہے 50 کے لگ بھگ، تو زیادہ عمر تو گزر ہی گئی اور اس سے مجھے نقصان یہ ہوا کیونکہ آپ کو منتخب کرنے میں پریکٹس کی، تو میرے پاس تو 10 سال کی اپنی پریکٹس کی نہیں، کیونکہ میں نے خود اپنے اوپر یہ پابندی لگائی تھی کہ میں ہائی کورٹ میں نہیں جاؤں جب تک میرے شوہر کا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر وہ ججز کے اس پر سے پہلے قبل از وقت ان کو بنا دیا جائے چیف جسٹس، اس کی باری بھی نہیں تھی اور ان کی کچھ انبن ہو گئی تھی سب سے بھی آیا سے، انہوں نے فیصلہ دیا کہ جی جو انہوں نے جج بنایا سب، اور جن کی 10 سال کی اپنی نہیں ہے پریکٹس ان کو دوبارہ کرنا، تاریخ میں جاتے ہیں. تو اسی طرح ہوا، پھر میں نے دوبارہ جب میری 10 سال کی پریکٹس پوری ہوئی تو جو اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس تھے انہوں نے دوبارہ میرا نام جو تھا وہ منتخب کیا اور میں نے تو وہ
और हमारे यहाँ तो वैसे ही बहुत कम रेशियो है जस्टिसेस की कि खवातीन में से आए हैं हमारे यहाँ. इसकी क्या रीजन है वैसे? रीजन यही है कि यहाँ जो है पिदर सभी मुकाम है मर्द समझते हैं कि ये जो है सुबह ये मर्दों के लिए मखसूस है और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया के हर मुल्क में सकती है. ये अदालत का और अदालत का उसमें होने नहीं दी. जब मेरे बच्चे गए हैं अमरीका तो मैंने भी हार्वर्ड लॉ स्कूल में दाखिला ले लिया और सबके लिए आपके साथ जस्टिस है आप वहाँ क्यों चले जा रहे हैं? मेरा दिक्कत है. तो जब मैं वहाँ गई तो इस वक्त आप सोचें कि हार्वर्ड जो दुनिया का कानून के सबसे मशहूर यूनिवर्सिटी है वहाँ भी उनको 20 साल नहीं हुए थे हालांकि ये 1985 की बात है और 1985 से फिर जिस वक्त मैं वापस आई पाकिस्तान के लिए तो 2000 की पहली दिहाई में उन्होंने 20 ईयर्स ऑफ वुमेन एट हार्वर्ड लॉ स्कूल का एक खास सर्टिफिकेट किया. और वो 1984 अभी जो अभी ये फौत हुई है तो वो हार्वर्ड में दाखिला लेना चाह रही थी उसको दाखिला दी हालांकि उनके शोहर भी थी उसी शहर में तो वो फिर वहाँ से कलम्बिया गई और वहाँ से कानून और फिर वो आई यहाँ पे हॉस्टल में और यहाँ पे ये फरमाइए कि क्या किया जाए कि हम खवातीन को भी वही राइट्स दें इक्वल राइट्स हमें देनी चाहिए. ये ख्वाहिश तो हर पढ़े लिखे शख्स की है. हम अपनी सोसाइटी में जब पाकिस्तान में देखते हैं तो हमें क्या करने की जरूरत है? कहाँ प्रॉब्लम? सूरत हाल ये है कि मैं समझती हूँ और खवातीन ने भरपूर हिस्सा लिया क्या हमें पाकिस्तान की तहरीक में प्रोटेक्ट किया है. उन्होंने जब हिस्सा लिया तो वो फिर उसको जेल में कैद कर दिया गया फिर उसको और लीडर और मेरी वालदा जो थी वो खवातीन की तहरीक है तहरीक थी और जो वहाँ पे हुआ था पाकिस्तान वहाँ मेरी दादी की मौजूद थी मेरी दादा भी मौजूद थी तो वहाँ खवातीन थे वहाँ जाने का उनसे रिहाइश का वहाँ पर दादा की भी हुआ थी और मेरे वालिद के बाबा के भी इंतजाम कर खुद मेरे दादा मौजूद थे उनके शहर के नामे से थे और वो वहाँ करीब थे हमारी पाकिस्तान है वहाँ से उनके उनकी जमीन लिखा उन्होंने अपने ग्रुप और वालदा की बहुत कंट्रीब्यूशन है उस हवाले से. लेकिन सामने ना आने की एक वजह ये भी है कि हम वो उतनी और शायद रिकग्निशन हम खवातीन को नहीं मिलती जिनकी जो तवज्जो मजबूर करना चाहे जरूर करें जी उनको कभी इस बात का शौक है जी वो नेकी कर दरिया में ना नेकी उन्होंने किया था इसी तरह हम तो यहाँ फिर उन्होंने लाहौर में दाखिला लिया मेरी माता ने लाहौर कॉलेज पढ़ी और मेरी नानी उनको छोड़ने आई कि वो हॉस्टल में रहे तो वो मेरे दादा ने उनको देख लिया तो उनके घर आके ठहरे मेरे दादा और मेरी नाना की बहुत तो उन्होंने नाना को टेलीफोन को पुराने जमाने में जो लोगों को ट्रंक कॉल की शाम को लड़कियों को बोर्डिंग देगा तो आप इनको तो फिर नाना क्योंकि उनकी बात की बस की बड़ी अहमियत देते थे उन्होंने मेरी नानी से कहने के बाद वापस ले रहे हालांकि जगह भी दे दी उनकी दादा भी दे दी और फिर वो वापस
और घर जाके उन्होंने सारी किताबें वगैरह पढ़ाई और घर बैठ के पढ़ाई एक्टिविटी में जारी रही। और असल बात जो थी जो मेरे दादा उस वक्त कह नहीं पाए मुझे कि तुम चाहते थे कि उसके बेटे से शादी हो जाएगी मेरी माता, तो फिर उसके चंद महीने बाद उनकी शादी हो गई। शादी हो गई और उनके वाले जो थे वो तालीम के शोबे पर खड़े हो पेशावर यूनिवर्सिटी। एक तो हमारे यहाँ खवातीन को वो नियत नहीं दी जाती, दूसरा हम जो देखते हैं आज की सोसाइटी में हम बहुत सारी डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार है हमारे खवातीन। इस पे क्या कहना चाहेंगे? छोटी सी जगह में देखा बंगले में तो नहीं रहता, तो छोटे छोटे कमरों में बच्चे भी है, बीवी भी है, शोहर भी है, तो किसी बात पे शोहर जो है उसको गुस्सा आए उसकी बीवी और उसको कहीं निकालना है। और इस तरह जो डोमेस्टिक वायलेंस खवातीन के खिलाफ थी वो बहुत ज्यादा, और हर चीज पे कामन ने तस्वीर दी गई थी। अब जहाँ तक बच्चों का था वो तो बड़ा निकल गया गर्मी में खेलने के लिए पैंडेमिक भी, अगर उनको चार दीवारी में आप बंद नहीं रख सकते तो वहाँ करना शुरू कर दिया। और जो सारे आते हैं आपके सामने ये तो भारत नाश्ते का एक बहुत ही तारीख पहलू है। तो इस तरीके से उसके साथ जाती हो सबसे बात हुई है कि को जरूर ऐसे करते हैं जिससे बड़ी सजा और बनाया गया है। तो जैनब के केस के बाद काफी उन्होंने कवानीन में तब्दीली लाई, लेकिन कवानीन से अमल दरामद और पुलिस जो है उनको रिफॉर्म्स करने के लिए जरूरी है। 1860 के लड़ाई के बाद और उसने मुशरफ के जमाने में पुलिस को कबूल ही नहीं किया, तो अब पुलिस की जरूरत है। और मेरा ख्याल जब तक ये पुलिस मिल जाती है जो ज्यादा और जुल्म करने वाला उनसे मिल जाती है और उसका नतीजा ये होता है अच्छा। आपने पुलिस के जुल्म की बात की, हम देखते हैं कि वो सामने मॉडल टाउन में भी वो 14 लोगों को गोलियां मार दी जाती है और ये जो मोटरवे पे वाकया पिछले जी मोटरवे पे वाकया हुआ ये पुलिस की ना खवातीन ने अपना आधार किया है जिससे कभी और गम का भी, लेकिन वो जो थे उस वक्त के सीसीपीओ उसको तब्दील करने को नहीं तैयार थी। अब लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन होंगे ये फायदामंद होगी। तो बात ये है कि जो हमारे किस तरह से हो गया नहीं था पुलिस जो की उन्होंने अपनी आंखें बंद कर दी थी पुलिस अफसर को पुलिस अफसर को उठा लिया गया। अच्छा। दो दिन 12 दिन टीवी पे आता वो उठा लिए गए अगवा हो। अच्छा। उनके साथ पोलिंग बैग भी हो गिनती नहीं हो सकी खास तौर पर डस्टर। तो अब वो एक फरीक कहता है कि हम जीते हैं दूसरे फरीक कहता है जीतो। अब वो कह रहे हैं कि जी एक पार्टी जो है वो कह रही है जो इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन दोबारा करे। इलेक्शन कमीशन ने अब तक वहाँ पे नतज है वो नहीं इलाज ही नहीं किया, इसलिए क्यों कहते हैं कि हमें पता ही नहीं गिनती का कोई तरीका ही नहीं था। बैग भी उठा के ले गए हुए थे पोलिंग अफसर भी गए थे, पुलिस भी कोई रिपोर्ट नहीं थी कि वो कहाँ गए हैं और जब वो वापस आए हमें क्या पता बैग भी क्या। मुझे याद है कि 2015 में इलेक्शन हमने हिस्सा लिया तो किसी तरीके से कुछ हुआ कि बैग वगैरह गायब हो गए। और जो सुखात है एतजाज अहसन की एरिया जो थी दूसरा वो भी उसी कुछ
तो ये तो जब हालात होते हैं इसका मतलब ये है कि पुलिस जब तक रिफॉर्म नहीं आती जो भी हुकूमत बरसा इंतजार वो चाहती है कि हम जीत तो अब जो भी उत्तर देने ना पुलिस और ये बिल्डिंग ऑफिसर्स को अगवा करना ये ऑपोजिशन की बस की बात ही नहीं और उस जमाने में भी ये जो भी उस वक्त के हुक्मरान जमात में थे उन्हीं की जिम्मेदारी थी और अब भी मैं समझती हूँ बजाय मैं भी नजर यही मालूम है लेकिन वो कहते नहीं जी ये ऑपोजिशन की कीमत की कुछ समझ नहीं है और ऑपोजिशन के जो कोई और उसी वक्त इंटरव्यू दे रहे थे टीवी पे और वो कह रहे थे कि पीछे से पुलिस लेने आई है इसका मतलब ये है कि जब तक पुलिस कोई रिफॉर्म नहीं होती हमारे यहाँ जो मोटरवे के वाकयात है ये भी नहीं रुकेंगे और जो सानिया मॉडल टाउन हुआ है वो भी नहीं रुकेगा और ये सारा जो है वो इसका मतलब ये निजाम में इंसाफ में कोई इंकलाब की जरूरत है निजाम में इंसाफ की जरूरत वो ही लोग आते हैं जैसे माशरे में हम सब लोगों की जरूरत जो कौन करे यही तो अलावा इकबाल जी कहते हैं सूरत की शमशीर है दस्त कज़ा बेवकूफ गलती है कि वो हर जमा अपने अमल का हिसाब तो ये अमल मैंने अपने अमल का हिसाब करना है आपने अपने का तो इसके अलावा लोगों के अमल का भी हिसाब सभी को करना एक दूसरे का करना तमाम मुआशरा जो है ना उसमें एक शऊर पैदा करना और ये शऊर के साथ साथ है बहुत बड़ा जुम्मन अब यहाँ पे वो जो है एक नेशनल करिकुलम जो है उस पर आजकल काफी अब देखिए बात जो है तालीम जो है ये हमारा हमारे जो चार सूबे है उनकी सकाफत उनकी जुबान उनके अंदाज जिंदगी सब मुख्तलिफ इसीलिए ये हमारी फेडरेशन और ये यूनिटी स्टेट नहीं है जैसे कि इंग्लैंड में है तो वहाँ की लोग कैसे वो हर जो है सूबा उनको अपना निजाम तालीम जो है उसको तरतीब देने का इख्तियार है और कॉन्स्टिट्यूशन में आईन में ये है कि जो तालीम है ये सूबाई शोबा कौमी जबान में बच्चे पढ़े उर्दू मैं समझती हूँ पंजाबी से उर्दू बलूची से करीब नहीं है उसी तरह बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में करीब बोली जाती है कुछ हिस्से में और जबान बोली जाती है तीन जबान वहाँ बोली जाती है ड्राइवर पख्तूनख्वा में बोली जाती है पश्तो पर जैसे सिंधी बोली जाती है अब और हमारे यहाँ पे जाती है अब सब बच्चों को आप भेज दीजिए मैंने छोटा सा कराची स्कूल अपनी वादा के नाम से मखसूस करके खोला हुआ है और ये यही कि गुलबर्ग में हाली रोड पे था अब यहाँ मैं अपनी गई थोड़ा से मिला हूँ इसलिए कि मेरे लिए पुनः जाना जरा मुश्किल होता था रोड में जाती और मैंने अपनी फाउंडेशन है आपकी फ्री एजुकेशन अभी हमारी गुफ्तगु जारी है वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं तब तक इंतजार कीजिएगा।